बुलेट 350 तो अलग ही साउंड का क्रेज़ था, उसका अलग ही फैन बेस था। अब तो 650 में लॉन्च हो चुकी है, 650 सीसी में। अब इसका एग्जॉस्ट नोट कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताना। बाकी फुल डिटेल वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं।